ए भैया, नमस्ते। राम राम। हम एगो बात कहे खातिर आप लोगन के इ वीडियो बनावत हई। काहे कि हम बहुत परेशान हो गए हई थोड़ा। इसे थोड़ा बैठ के आराम से हमके आपसे बात करे के बा। बात ई करे के बा भैया कि हमार आईडी बहुत पुरान है। 2013 के आईडी है। तब से बहुत आदमी हमसे जुड़ल हमें। तो सब जनी हमने देख के हमार चेहरा पहचान के पुरान पुरान आदमी हमसे बात कइल चाहत हमें, फोन करत हमें और मैसेज करत हमें मैसेंजर में। हम ड्यूटी करीला, 8 घंटा हमार ड्यूटी है। और 8 घंटा मान ली सुतले खैले बनौले में हो जाला। तो समय के बहुत अभाव बा यहाँ। पहिले जब रहल इंडिया में काम करत रहली हई तो दूसर चीज रहल है। अब यहाँ विदेश वाला सिस्टम दूसर है और उस समय दूसर रहल। 2009 10 11 12 13 वाला जब चुटकी बजा के ऐसे स्ट्राइक हो जाता रहल है, यूनियन के लीडर रहली हैं। उस समय दूसर रहल है। उस समय हम आप लोगन के सहयोग पूरा करत रहली हैं। और आज भी हम सहयोग करी ना, लेकिन ऑफलाइन करत रहली हैं। जैसे न्यूज के माध्यम से हमारे भारत की लगाम न्यूज चलता रहल है, ओकरे माध्यम से भी हम आप लोगन के सहयोग करी ना। लेकिन मान ली तब वीडियो वायरल नहीं रहल, हमें बहुत कम आदमी जानत रहे, तो हम कम में अपने स्तर से करत रहली हैं। लेकिन ये वीडियो लाखों में चल गई बा। अब हजारों आदमी मैसेज करत हमें, हमें हम सबका रिप्लाई नहीं कर पावत हई। ऐसे हम हाथ जोड़ के माफी मांगत हई आप लोगन से। अब हम का करी, हम खुद परेशान बाड़ी। अब समय निकली तो हम सबका रिप्लाईयो देम, ऐसा बात नहीं है। अब पुरान पुरान आदमी हमार जैसे आईडी पे पुरान पुरान फोटो बा, तो सब हमारे ऊपर विश्वास भी करता। काहे कि हम आज तक कहीं भी कौनो शहर में काम कैले, कौनो देश में काम कैले, केहू के 1 रुपया खा के हम आइल नहीं हई कि केहू हमें गरियाई, चाहे केहू हमसे बात नहीं करी, विचार नहीं करी। हमारे गांव वाले भी 10 15 आदमी है हमारे गांव के, सब जाना था हमारे बारे में कि प्रिंस कैसन है। और वो सब सहयोग करना, ऐसा कोनो बात नहीं है। और सब जाना था। तो बात हमें यह करे के रहल है आप लोगन से कि हम जल्दी आप लोगन के कोनो व्यवस्था बनाई, वैसन प्लेटफार्म तैयार कर दे में कि विदेश जाए वाले विदेश भी आराम से जाइए। अब बढ़िया ऑफिस के पता बताई, अब बढ़िया कंपनी के हम पता बताई आप लोगन के। एक एक आदमी के हम नहीं बता पाई भैया। हम एक बेर ऐसा कोनो सिस्टम बनाई, जैसे अपने वेबसाइट हमारा जो बा भारत की लगाम वेबसाइट, उसी पर हम ऐसा कुछ सिस्टम बताएंगे जैसे हमारे पुराने दोस्त कुछ लोग संपर्क करेंगे करेंगे। कल ही एक फ्रेंड हमारे संपर्क किए थे, मित्र। तो वो कहत रहा है कि हो तो बताइए। तो हम 2 1 जनी बताई, वैसे 2 1 जनी के। लेकिन अब पुरान पुरान जो हमारे मित्र बाण है, देश प्रदेश में काम करल है, वो सब हमें संपर्क करिए हमसे। चाहे कोनो एजेंट, चाहे कोनो ऑफिस वाले संपर्क करिए। हमारे हमें विश्वास रही उनके ऊपर, तो उनकर हम अपने वेबसाइट पे फोटो विज्ञापन के तौर पर चलाई। तो आप लोगों के देख के वहीं से चल जाइए। हमसे कोनो बात कैले की जरूरत नहीं है, कहे कि हम एजेंट नहीं है भैया। हम 1 रुपया केहू कमाइल नहीं, खाइल नहीं चाहिए हराम के कि दलाली कहीं खा लें। दलाली कहीं कमाए के खाए के रहत तो जब हम पत्रकारिता करता नहीं, वही समय हम कमा खा ले रहती और फिर परदेश नहीं आवे पड़ल रहत। हाँ, बात ही बात जैसे पत्रकारिता करता नहीं है। तो हमारे गांव के हमारे एक जनी नेताजी रत्नेश बाबा, वो है जो हम दे देते रहना है। कबो पैसा कमी ना हमें हो देते रहना है। वो हमें दे देते रहना 1500 2000। और नहीं तो हम दूसरे के उससे कबो लिहली ना है, न कबो गरीबन से लिहली, न कबो मजदूरन से लिहली। पत्रकारिता भी हम निःशुल्क करत रहनी है। सब जाना ला कि हाँ भैया 1 रुपया के उस खैले नहीं हो, चाहे कोनो अधिकारी से, चाहे कोनो नेता से। हमारे गांव के जौन नेताजी हाँ वह दे दिया ना, वह बहुत है। और रह गई भाई कि बस हम जल्दी कोनो प्लेटफार्म तैयार करब आप लोगन खातिर। और मजदूर भाई खातिर तो हमार दिल हमेशा रोला कि कैसी हम उन्हन के सहयोग कर दी, कैसी हम उनकर सहायता कर दी। कहे से भैया हम एक मजदूर हैं, लेकिन यहाँ सिस्टम दूसर बा। मान ली कंपनी के बात या हमरो नौकरी के बात या, अब वो जमाना नहीं रह गई कि हम केहू कहाँ पैसा फंसल बा तो केहू के कोनो झगड़ा लड़ाई बा यही सब सॉल्व कर दी। ऐसा कुछ नहीं हो पाई। लेकिन जौन होई तो हम करब। और ज़्यादा मैसेज नहीं करी हम अपन। जरूर अब
एक आध महीना के अंदर कोनो प्लेटफार्म बना दे मैं आप लोगन खातिर, और ऊपर विज्ञापन हम चलाई कौने ऑफिस से जाए बा, कहाँ के इंटरव्यू आइल बा। जैसा हम अपन टीम बना दे, न्यूज वाला टीम तो बनल बा। अब आप वेबसाइट पर जाएंगे तो वहाँ पर न्यूज भी पढ़ सकते हैं, लेकिन अब ऊपर ई वाला न्यूज नहीं जात रहा है कि कहाँ के वांट बा, कहाँ के कैसे विदेश जाए बा, लेकिन ऊपर हम आर्टिकल भी लिखब। अब 2 दिन पहले 3 दिन पहले आर्टिकल लिखल ही है, तो ओके देख के बहुत आदमी मैसेज करते, हमारे ऊपर विश्वास करते हमें कि हाँ भाई बढ़िया आदमी वही। अब आदमी बढ़िया है कि खराब है वो तो अलग विषय बा, लेकिन क्या नाम है, अब जल्दी हम आप लोगों खातिर कुछ करब, थोड़ा धैर्य रखी और सबका रिप्लाई देना हम। नमस्ते, राम राम।